क्या नाम है अम्मा? मेरा वीना है जी। वीना, कहाँ से हो? दिल्ली से। दिल्ली से। क्या हाल था बताओ अपना? नहीं, अब तो बहुत ठीक हूँ ना, जब आई थी उस दिन का बताना। हाँ जी। जिस दिन आई थी। हाँ, उस दिन तो बहुत बुरी हालत थी। हाँ। बहुत ज्यादा खांसी, रुकी नहीं रही थी एक मिनट के लिए भी। और कब एक मिनट के लिए भी खांसी नहीं रुक रही थी, जागते हुए नहीं, हाँ, सोते हुए भी। बिल्कुल बिल्कुल। और ये कब से चल रहा था ये कार्यक्रम? 3 महीने से चल रही थी। 3 महीने से चल रही थी ये प्रक्रिया। अक्टूबर एंड से मेरी चल रही थी। अक्टूबर, जब मैं बता रहा था अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, बिल्कुल बिल्कुल। अब जनवरी हो गई थी, अब फरवरी में प्रवेश कर गई। खांसी रुक ही नहीं रही इसकी। और क्या करवाया था बता? उपवास किया मैंने 3-4 दिन का। किस चीज का उपवास? सिर्फ खजूर का बस, और कुछ नहीं खाया। कुछ नहीं लिया। मैं जब ऐसे को रोगी होता है ना, तो मैं उसको थोड़ा सा प्यार से और थोड़ा सा डांट के समझाता हूँ। नहीं नहीं, सब देख कुछ किया, खबरदार, यदि इसके सिवा कुछ भी खाया तो न हूंगा मैं जिम्मेदार। और यदि जो मैंने कहा उसको पूरा कर लिया तो 100% होगा फायदा। ये बोली खजूर, खजूर तो सभी खाते हैं। जो मैं उपाय बताता हूँ ये तो सारी दुनिया ही खा पी रही है। लौकी, खीरा, करेला, टमाटर, मैं क्या नया बता रहा हूँ? ये हवन भी सारी दुनिया कर रही है, ऊपर नीचे हाथ पैर भी सारी दुनिया ही मार रही है। जो मैं कराता हूँ सारी दुनिया ही तो कर रही है, लेकिन तरीके से करवाता हूँ, सलीके से। तो 3-4 दिन तो उपवास किया। और औषधि क्या दी थी बता? औषधि कंठ अमृत ले लेती थी अगर कभी थोड़ा सा गला वो लगता था। और संजीवनी वटी थी। और श्वासाहारी, श्वासाहारी, दिव्य पेय पिया। और लपेट लगाई, पतंजलि बाम की, दिव्य धारा लगा के। और बस्ती करवाई, लंग बस्ती करवाई। अब कितनी खांसी उठती है? तो बहुत, हार्डली 5%, 2% रह गई। अब 2-4-5%, कभी एक आधी बार याद आ जाती है खांसी थी। इतनी सी होती है। वो बहुत जोर लगा के खांसना पड़ता था गला साफ करने के लिए। ये बुरी हालत थी इसकी। खुद देख रही हूँ, आपसे बात कर रही हूँ इतनी देर से और खांसी नहीं आ रही। अभी भी खांसी नहीं आ रही इसकी। चलो भाई, बहुत बहुत अभिनंदन है। क्या नाम है आपका? वीना। वीना की वीणा ठीक से बजने लग गई।